अभी हम लोग यहाँ पर है महासमुंद का जाने वाले रूट पे, और ये महानदी है, और यहाँ पर हमने लीड में गाना चल रहा है। काफी ज़्यादा डांस हो रहा है यहाँ पर, आप देख सकते हैं। ये नीचे महानदी का जो है, ये हम लोग यहाँ पर खड़े ब्रिज के पास। अभी जो है यहाँ जो मुझे लगता है कि टेम्परेचर लगभग 15-18 डिग्री के आसपास है यहाँ पर। अभी ठंड थोड़ी ज़्यादा लग रही है हम लोग को।